Hello, welcome back to a new video and welcome back to our channel Mummy and Flurry Tale. So, aaj we will discuss about how to reduce and stop puppy biting, and we will share some of the best walking tips that work for us. Before we start, hum ye batana chahte hain ki we are not professionals, we are not trained professionals. We will be sharing our own experiences, and hopefully these experiences will help you in working with your puppy. We are getting a lot of questions in the comment sections that please suggest us, please give us some tips how to stop puppy biting. So we thought of picking this topic and talking to you guys about it today. Let's start. तो चलिए शुरू करते हैं. The first thing and the first and foremost thing इसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ about puppy biting, nipping. और ये सब चीज़ों को बहुत ज़्यादा हम समझते हैं कि these are problems. So let's first address that part, कि this is not really a problem and this is nothing to do with whether your puppy is right or wrong. And let's first all of us pet parents, we first need to understand that this is not a problem, this is just their behavior. So we will address this one by one, and let me first begin by saying that why do they bite? Why do a puppy bite? Why do puppy keeps on nipping, right? So if we think about it, there are two basic reasons for why a puppy bites, right? तो उसके दो जो basic reasons हैं, पहला reason ये है, when we were babies and when we grow up, we get our teeth, so it's a teething issue. So basically puppies के जब teeth आते हैं, तो उनके उसके वजह से उनका एक biting का sense होता है. So that's one of the reasons why they bite. The second reason, which is also a very very important reason, is because when a puppy comes to this entire world is very new to them. तो उनके लिए जानने का ये एक तरीका है कि इस दुनिया में क्या क्या है, किस चीज़ को कैसे वो पहचानेंगे. To communicate and to understand different objects in this world, they have a habit, they start picking up this habit of biting. And mostly we'll see puppies biting between the age of 2 months to 8 months, sometime it can be beyond a year. But all these things, all these behavioral aspects, we can address, right? So, जैसे हमारे पास Flurry और Kiara हैं, और आपने देखा होगा अभी तक इतने सारे videos में कि mostly they don't bite anymore. They don't bite on things which they are not supposed to bite, but they bite on things which they are supposed to bite. तो अब अभी अगर देखेंगे हमारे एकदम शुरू के videos में, जब Kiara हमारे पास एकदम नई नई आई थी, जब हमारे गोद में हम उसको इंट्रोड्यूस करा रहे थे आप सब से, शी वॉज बाइटिंग, शी स्टार्टेड बाइटिंग एंड शी वॉज बाइटिंग सो मच दैट वॉज इवन डिफिकल्ट फॉर अस टू शूट द वीडियो. तो हम इस दौर से गुजर चुके हैं इन दोनों के साथ, तो इसीलिए आप सबसे हम ये वीडियो शेयर कर रहे हैं ताकि आपको समझ में आए कि हम क्या क्या चीज़ें फॉलो किए हैं इन इस दौरान. तो मैं प्राइमरीली फोकस करूँगा 3 C's पे. These 3 C's are very important for handling your puppy's behavior for biting. So these 3 things are consistency, communication, and compassion or care. So क्यों ये 3 चीजें important हैं? वो मैं जो अगले वाले sections हैं जिसमें मैं सारे चीजें बताऊंगा आपको, तो आपको धीरे धीरे सब समझ में आएगा. But remember, these 3 C's are the pillar of your training, of making your puppy understand what to bite and what to not, when to bite and when to not. In 3 cheezon ke upar sab kuch dependent hai. So remember this, that consistency, communication and care or compassion. To sabse pehli baat, jab aap dekhenge ki aapke puppy aapke haath pe ya aapke kapdon pe ya kisi bhi cheez pe jab aapke god mein hai, तो वो बाइट करने की कोशिश कर रहा है या कर रही है, तो उस टाइम पे देर आर वेज व्हेन पीपल हाउ पीपल ट्रेन व्हेन दे हैव पपीज इज दैट यू ट्राई टू मेक देम अंडरस्टैंड व्हाट इज यस एंड व्हाट इज नो. सो वो एक चीज़ है जो आपको पहले उनको समझाना पड़ेगा, बिकॉज दे डोंट अंडरस्टैंड. सो जब भी वो आपके पास बाइट करने आए, ट्राई टू मेक देम अंडरस्टैंड व्हाट इज एक्सेप्टेबल एंड व्हाट इज नॉट एक्सेप्टेबल. सो to differentiate between these two, you have to utilize your voice
and your commanding modulations so that the puppy understands that okay, this is okay and this is not. At the same time, when you are allowing your puppy to chew your fingers or your hand, don't praise, don't be excited, don't try to play with him or her. Only try to make him understand that yes, you can bite a bit, but when it goes to a certain point, I'm going to stop you and that is not acceptable. And how do you do that? So let's say your puppy is biting you, you allow him to bite to some extent, and the moment you feel that it's going beyond a point and you should not allow, that moment you just give an expression with your hand, with your voice, like that. So in that process, they will understand that this is not something that's something different. So the more you do it, there comes the consistency part. So you have to repetitively do it. Har bar jab ye hoga aapke saath, aapko repetitively ye kaam karna hai, taki puppy understands what is yes and what is no. I always say that rather than focusing on disciplining the puppy, it's better to make them understand what is acceptable and what is not acceptable. तो जैसे मैंने बोला, ये आपका पहला स्टेप होगा पपी को बाइटिंग से रोकने के तरफ. नेक्स्ट थिंग आपको उसको समझाना है कि यू हैव टू एंगेज. द नेक्स्ट पार्ट इज एंगेजिंग, राइट. सो जैसे ही वो मेरे पास आएगी, मैं उसको ये दिखाऊंगा और उसको लगेगा हाँ, इसको मैं बाइट कर सकती हूँ, हाँ. एंड देन आई विल अलाउ एंड देन आई विल स्लोली लेट हर टेक दिस. ठीक है, ओके, गुड गर्ल. Good. So this is engaging. Now she knows. So she is not biting me at all. But when your puppy bites you, try to engage. Try to redirect the focus to something with which he or she can play. And that will give him or her that confidence that yes, this is something I can bite. And always try to engage with them. Don't just leave them with the toy. Unke saath engage hona bahut important hai. Bas khilona deke unko khelne do, aisa nahi hai. उनके साथ खेलना पड़ेगा. हम जब भी उनको इंट्रोड्यूस करा रहे हैं किसी भी नए चीज़ से, किसी भी तरह का वो गेम हो या टॉय हो या कुछ भी हो, उसके साथ उसको इंटरैक्ट कराना पड़ेगा कि क्या करना है इससे. गुड गर्ल. नाउ व्हेन शी टेक्स दिस, शी मूव्स अवे. Maybe a puppy will not do that. Puppy will still be with you and you can still start playing and engaging and redirecting the focus. So whenever he's coming or she's coming to chew your hand, give a toy, try to play with him or with her so that they are engaged and their focus is redirected. So this is your second step. Mama, ball! Hey, ball! Hey! Hey, kiddo! Hey, good girl! Very good girl! नेक्स्ट पार्ट है जब व्हेन दे आर ट्राइंग टू बाइट यू, दे हैव डिफरेंट लेवल्स ऑफ एनर्जीज, राइट. तो ये जो एनर्जी का वाला सेक्शन दिखाया, दैट सेक्शन व्हेन यू आर प्लेइंग विद द टॉय एंड व्हेन यू आर रीडायरेक्टिंग द फोकस एंड एंगेजिंग विद देम, दैट्स व्हेन दे हैव वेरी वेरी हाई एनर्जी, राइट. नाउ व्हेन यू कैन ऑल्सो स्टार्ट मेकिंग गेम्स और स्टार्ट प्लेइंग विद सम लिटिल बिट ऑफ लो एनर्जी थिंग्स. What is that? That's treats, right? So treat is a very important thing. कोई भी puppy को आप treat देंगे तो वो बहुत उसके प्यार में पड़ जाएगा. तो उसके प्यारा सा कोई treat निकालिए जो कि अच्छा हो, जो कि healthy हो. मैं किसी भी particular treat के बारे में recommend नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, but there are lot of treats available. Always go by your vet's recommendation. तो उसमें क्या होता है, उनका जो calm behavior है, they try to gain that part also. कि chewing is not always about a high energy activity, it can also be a calm activity where they are chewing a treat, it's satisfying for them, at the same time they are satisfying their chewing habit. So ये आपका तीसरा step होगा कि आपको समझना पड़ेगा कि कैसे आप उसको chewing food treats के साथ introduce करवाएंगे. चौथी बात, the fourth point could be कि बहुत time पे ऐसा होता है कि मैंने सब कुछ करके देख लिया, मैंने उसके साथ टॉयज, मैंने क्या समझाया उसको, क्या एक्सेप्टेबल है, क्या नॉट एक्सेप्टेबल है. मैंने उसको टॉयज दिया, डिफरेंट वैरायटीज, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टॉयज दिए, एंगेजिंग टॉयज दिया, खेला, उसके फोकस को रीडायरेक्ट किया. मैंने उसको ट्रीट्स दिया, समझाया कि कैसे ट्रीट्स इज अ सेटिस्फाइंग फॉर्म ऑफ चीविंग. ये सब मैंने किया, इसके बावजूद भी
he or she is still high on energy, still wants to chew, then you have to do basically a thing which is called, you have to make them bursting their energy. आपको definitely उनके उनको लेके थोड़ा खेलने जाना होगा, या तो फिर घर से बाहर या फिर घर के अंदर किसी भी सेक्शन पे आप उनके साथ खेलिए, उनके साथ और ज़्यादा एंगेज होइए, ताकि उनका जो और ज़्यादा एनर्जी है वो बर्स्ट हो जाए. बिकॉज द मोमेंट यू बर्स्ट योर पपीज एनर्जी, दे विल ऑटोमेटिकली स्टॉप चीविंग एंड दे विल स्टार्ट फॉलिंग इन टू देयर स्लीपिंग जोन, बिकॉज पपीज नीड अ लॉट ऑफ स्लीप फॉर देयर गुड हेल्थ, राइट. तो ये चार पॉइंट्स मैंने जो बताया, ये ऑब्वियसली आप ध्यान में रखिएगा. और इन चारों पॉइंट्स के पीछे जो थ्री सीज मैंने बोला, दोज थ्री सीज आर योर बेसिस. बेस्ड ऑन दोज थ्री सीज दीज फोर पॉइंट्स आर देयर. और इसके साथ मैं ये बात भी बताना चाहता हूँ कि नेवर टाई योर पपी, नेवर बिट योर पपी. दीज थिंग्स आर स्ट्रिक्टली नो नो, दिस इज नॉट गोइंग टू हेल्प. ये कभी भी किसी भी स्टेज में आपको हेल्प नहीं करने वाला है. दिस इज गोइंग टू मेक देम मोर एग्रेसिव, दिस इज गोइंग टू ब्रेक द कम्युनिकेशन बिटवीन यू एंड योर पपी. सो नेवर एवर डू दिस. दे विल बी एंग्री एट यू, दे विल बी मैड एट यू, सो डोंट डू दैट. दे विल बी कन्फ्यूज, दे विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड कि आप क्या समझाना चाहते हैं, उसको क्या करना है. बिकॉज ही और शी इज ट्राइंग टू अंडरस्टैंड द वर्ल्ड, एंड द मोमेंट यू आर एक्चुअली, इफ यू टाई, देन यू आर एक्चुअली टेकिंग हिम अवे फ्रॉम द थिंग्स दैट ही वॉन्ट्स टू एक्सप्लोर और शी वॉन्ट्स टू एक्सप्लोर. सो लेट हिम एक्सप्लोर नॉट योर हैंड, बट इवन इफ यू अलाउ, try to make him understand that what is acceptable, not acceptable, right? Then you engage, then you understand what is calm way of chewing, and if nothing works, then you take them for a walk. तो आई होप आपको ये इन्फो यूज़फुल लगा, और काफ़ी सारे पेट पेरेंट्स या वुड बी पेट पेरेंट्स सबको ये इन्फो काम आएगा. और प्लीज़ कमेंट करके बताना अगर आपका और भी कोई क्वेरी है तो, और आप लोगों के एक्सपीरियंस भी शेयर कीजिएगा अगर आपके पास भी और कोई यूज़फुल टिप्स है जो कि बाकी सारे पेट पेरेंट्स को इस प्लेटफॉर्म पर काम आ सकते हैं. अच्छा लगेगा जान के. और दीपांजन ने जितना हमारा एक्सपीरियंस है वही शेयर किया, जैसे उसने पहले ही बोला था कि हम कोई एक्सपर्ट नहीं है, हम कोई बिहेवियरिस्ट नहीं है, हमारा कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं है, दिस इज जस्ट आर एक्सपीरियंस. एंड आप लोग हमें कुछ हद तक ट्रस्ट करते हैं इस बारे में. बहुत सारे लोगों को पहले भी बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज, बहुत सारे काम आए हैं, मुझे मैसेजेस मिलते हैं इंस्टा में, तो जो जान के अच्छा लगता है. तो मुझे लगा जब ये क्वेश्चन इतना आ रहा है, क्योंकि आई गेस लॉकडाउन में बहुत सारे लोगों ने पपी लिया है और ये बाइटिंग का जो है इनके बिहेवियरल थिंग उसको लेके थोड़ा बहुत परेशानी हाँ शुरू में होती है, क्योंकि समझ में नहीं आता है फर्स्ट टाइम पेट पेरेंट्स को, बट धीरे धीरे वो कम हो जाएगा और वन ईयर तक वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा. डोंट वरी, इट्स जस्ट अ फेज. एंड अगर आप अच्छे से हैंडल करते हो तो ज़रूर वो धीरे धीरे हट जाएगा और लाइफ पपी के साथ एक बहुत ही अमेजिंग वे पे आगे बढ़ता रहेगा. और इसके बाद जो नया नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, दैट विल बी आवर बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो, तो उसके लिए ज़रूर आप लोग वेट कीजिएगा, क्योंकि उसमें हम बहुत कुछ शेयर करने वाले हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं, जो कि आई थिंक इस सिचुएशन में बहुत लोगों को काम आएगा. तो देखते रहिए, बने रहिए. अगर अच्छा लगा है तो कमेंट करके बताइए, बुरा लगा है तो कमेंट करके बताइए. और हमें भी कुछ अगर सीखने की ज़रूरत है, आपको लगता है कि कुछ टिप्स आपके पास है जो कि बहुत ही हेल्पफुल है, वो भी शेयर कीजिए, ताकि हम भी जाने और हमारे साथ बाकी जितने भी लोग इस चैनल से जुड़े हुए हैं वो भी जान जाए. हमारे दोनों गुड़ियाज के साथ ये वीडियो हम यहीं पे एंड कर रहे हैं. अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक देके जरूर जाइएगा, भूल मत जाना. और हम सब हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब कर दो, जल्दी जल्दी 20K कर दो, है ना. क्यों क्यों भी बोल रही है, फ्लरू भी बोल रही है. ओके गाइज, और ये वीडियो को शेयर करना ताकि आप जैसे और सारे पेट पेरेंट्स के ये काम आए. सो टेक केयर, स्टे हैप्पी, स्टे सेफ. बाय बाय.